हैप्पी न्यू ईयर दोस्तों। चलो मीठे से शुरुआत करते हैं। आज नया साल है तो मीठे से शुरुआत करेंगे। तो कुछ बनाते हैं मीठा, झटपट बन जाने वाला। तो मैंने थोड़ा सा तिल ले ली हूँ, इसको भून लेना है बिना तेल घी के। और नारियल मैंने कद्दूकस कर ली थी सूखा वाला, उसको भी इसी में थोड़ा सा भूनना है। घी कुछ भी नहीं डालना है, बस अब भून गया, निकाल लेंगे इसको एक बर्तन में। बढ़िया से मिठाई बनेगी। 1 लीटर दूध है तो मैंने थोड़ा सा बचा ली हूँ, आधा पाव होगा मुश्किल से। दूध उबल रहा है, थोड़ा जल जाएगा, उसके बाद फिर इसमें आगे क्या करना है दिखाएंगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब भी कर देना। चीनी मैंने डाल दी हूँ, मीठा आप अपने हिसाब से करना। ये कम से कम हो गए 6 से 7 चम्मच जिससे हम खाना खाते हैं। अब इसको भी डाल दिए। दूध गाढ़ा हो गया, जब खोआ बनने लगा तभी डालना है। बहुत अच्छी लगी मिठाई, एक बार बना के देखना। नया साल है तो नए नए तरीके के थोड़ा मिठाई बनाते हैं। मीठा शुरुआत भी करना है। घी डाल दी 1 चम्मच। अब ये देखो कितने अच्छे से पक गया है। ये अब तैयार हो गया, थोड़ा सा और पकाना है, बस ज़्यादा नहीं पकाना है। देख सकते हो मैंने निकाल दी थी थोड़ा ठंडा होने के लिए। इसका गोला बन गया। आप इसकी लड्डू भी बना सकते हो। और थोड़ा सी ये चिक्की टाइप में चिपक रहा है, बहुत अच्छी बनी थी। एक इसको सेट करेंगे दबा दबा के। प्लेट में मैंने घी तेल कुछ भी नहीं लगाई हूँ, थोड़ा सा तेल छिड़क दी थी। अब ऊपर से इसको डालेंगे। आप इसमें काजू बादाम डालना चाहते हो डाल सकते हो, लेकिन मैं थोड़ा अलग मिठाई बनाई हूँ तो कुछ भी नहीं डालूँगी, बस तिल और नारियल की बुरादा डाली हूँ। तो इसको काटेंगे। ठंडी हो गई है तो थोड़ा से तो ये टाइट है खाने में, लेकिन बहुत अच्छी लग रही थी। मिठाई मैंने पहली बार बनाई थी, बहुत अच्छी बनी है। एक बार आप भी बना के देखना। चलो अगले मिलते हैं वीडियो में।